अरे यार बाबू हाँ तीत है, नहीं जाऊंगा किसी के साथ नहीं जाऊंगा, घर पे ही लाऊंगा ठीक है। ओते भाई यार तेरी भी गर्लफ्रेंड है? अबे सबकी गर्लफ्रेंड है भाई। वैसे गर्लफ्रेंड करती क्या है? बान मारती हैं। क्या मारती हैं? अबे लोग पहले क्या तलाते थे शिकार करने के लिए? शिकार करने के लिए लोग पहले भाला चलाते थे। अरे भैंसड़ी के चलाओ नैनो बाण रे। ओहो, लोग पहले बाण मारते थे शिकार करने के लिए। लोग बाण मारते थे और लौंडिया